हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे टॉरेक्स कफ सिरप के बारे में। ये टॉर्क कंपनी से मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये स्पेशली उन पेशेंटों में यूज किया जाता है जिनके अंदर स्पूटम कफ की प्रॉब्लम रहती है, बलगम आता है और कोल्ड एंड कफ रहता है और नोज बंद रहती है, गले में हिचकिचाहट रहती है, तो जरूर यूज करें। ये स्पेशली एडल्ट पेशेंटों में यूज कर सकते हैं। इसका रिजल्ट बहुत फास्ट होता है, आप इसको जरूर यूज करें। ये आपको मेडिकल स्टोर से इजीली मिल सकता है और अपनी खांसी को अलविदा कह सकते हैं। और ऐसी मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और लाइक करें।